अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आपके खानों में ज़ायक़ों में खैर व बरकत अता फ़रमाए। नई रेसिपी के साथ सैयदा अपने किचन से फिर से हाजिर है, आप सबके साथ नई रेसिपी शेयर करने आई है। तो आज हमारे किचन में बन रहा है हैदराबादी कच्चे गोश्त की बिरयानी, जो बहुत ज़्यादा मज़ेदार होती है और जायके में बिल्कुल डिफरेंट होती है और बहुत अच्छा इसका स्वाद होता है। तो चलिए जी, देर किए बिना रेसिपी की जानिब चलते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और शेयर करना हरगिज़ मत भूलिएगा। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें, ताकि आसानी के साथ तमाम नई आने वाली वीडियोस उन्हें मिल सके और अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। तो जी, मेरे पास क्या है, ये मैंने 2 किलो चिकन लिया है, साफ़ सुथरा बड़ी बोटी का, और साथ में ये अच्छे खासे साफ़ बोटियाँ हैं। ये देखिए 2 किलो मैंने चिकन लिया है, इसको मैंने साफ़ सुथरे पानी से अच्छी तरह धो लिया है। साथ में मेरे पास 1.5 किलो बनास्पति चावल है, जो मैं 15 मिनट के लिए भिगोऊंगी। बनास्पति बेस्ट चावल होता है बिरयानी के लिए और पुलाव के लिए, किसी किस्म की भी बिरयानी के लिए। मैंने 300 ग्राम प्याज ली है, जिसे मैंने स्लाइस में काट लिया है। साथ में मेरे पास ये देखिए जी, ये धनिया है, 1 चम्मच मैंने धनिया, 1 चम्मच सौंफ और 1 चम्मच मैंने ज़ीरा लिया है, जिसे तवे पर मैंने फ्राई कर लिया है। ये देखें, और इसको मैं दरदरा ग्राइंड कर लूँगी। साथ में मेरे पास ये गरम मसाला है जो मैंने लिया है, सुर्ख मिर्च है, और ये धनिया पाउडर, नींबू का जूस है, ये लेमन का मैंने रस लिया है, जूस लिया है। साथ में ये मैंने क्रश की हुई कुटी हुई मिर्च ली है, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, हल्दी पाउडर है, धनिया पाउडर है, और ये मैंने कलर लिया है जो मैं इसमें बिरयानी में डालूँगी। 250 ग्राम मैंने दही लिया है और 150 ग्राम मैंने घी लिया है। ये गार्निश के लिए मैंने हरा धनिया, हरी मिर्चें, पुदीना लिया है। ये मेरे पास साबुत गरम मसाला है, जिसमें तेज़पात है, ज़ीरा है, और दालचीनी, लौंगे, बड़ी इलायची, और ये ग्रीन हरी इलायची है, और हस्बे ज़रूरत नमक, और मैंने 500 ग्राम ऑयल लिया है। इसमें ज़्यादा ऑयल का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। ये तमाम चीज़ें हैं जो मैं हैदराबादी बिरयानी में शामिल करूँगी। तो चलिए जी, अब हम सबसे पहले मैंने गैस ऑन किया और उस पर एक पैन रख दिया है, जो मैंने 300 ग्राम प्याज ली थी, इसको मैं गोल्डन ब्राउन कर लूँगी। गोल्डन ब्राउन करके इसको मैं निकाल लूँगी, बिल्कुल पहले तेज़ फिर हल्के। चिकन को पहले मैंने 1.5 चम्मच से 2 चम्मच नींबू का रस लगा दिया है, ताकि चिकन टूटे ना, और उसके बाद इन तमाम बोटियों पे मैंने कलर लगा दिया है और थोड़ी देर के लिए इन्हें छोड़ दिया है, ताकि बोटी जब कलर हम चिकन पर लगाएंगे तो बोटी बड़ी प्यारी सी हो जाती है, और जब हम बिरयानी निकालते हैं तो बड़ी अच्छी सी लगती है। इस वजह से मैं कलर लगाती हूँ। आपकी मर्ज़ी है, आप लगाएं या मत लगाएं, लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लगता है। प्याज देखिए जी, गोल्डन ब्राउन हो रही है, और बड़ी अच्छी सी प्याज जब फ्राई होती है तो बड़ी अच्छी खुशबू आती है। हल्की आंच पे आप प्याज को फ्राई कीजिएगा तो बहुत अच्छी सी फ्राई हो जाती है। ये देखिए, मेरी प्याज फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसको निकाल लूँगी और इसको हाथ की मदद से बिल्कुल मैश करूँगी, यानी मसल दूँगी। तरह से ये प्याज ब्राउन हो चुकी है, मैंने ये प्याज निकाल ली है। ये देखिए कलर्स, अब मैं वो गोश्त में भी अच्छे से कलर लगा दिया है, यानी चिकन में। अब सबसे पहले मैं एक पतीला लूँगी, और मैंने एक पतीला लिया है, उसमें तमाम चिकन को डाल दिया है। उसमें मैंने 4 से 5 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। अब 4 से गाढ़ा हो तो 3 चम्मच ले लीजिएगा, और अगर थोड़ा सा ठीक हो तो उसको आप 4 से 5 चम्मच ले लीजिएगा। हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर का लिया है, इसमें मैंने शामिल किया है, और मैंने इसमें 3 चम्मच धनिया पाउडर, ये क्योंकि चम्मच मेरा छोटा है तो इसलिए मैंने 2 से 3 चम्मच आप शामिल कर लीजिएगा। 1 से 1.5 चम्मच मैंने इसे क्रश कुटी हुई मिर्च का इस्तेमाल किया है, और 2 चम्मच मैंने सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल किया है। ये तमाम मसालों को स्टेप बाय स्टेप आप डालते जाइएगा, और 1 चम्मच मैंने गरम मसाले का इस्तेमाल किया है। आप क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने परफेक्ट क्वांटिटी डाली है अपने हिसाब से, और मैंने इसमें 3 चम्मच
लेमन का जूस डाला है और ये मैंने गरम मसाला डाला है और साथ में मैंने 4 से 5 आलू बुखारों का भी इस्तेमाल किया है और या आप इमली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए जी, ये धनिया और सौंफ और ज़ीरा जो मैंने ब्राउन किया था यानी फ्राई किया था, थोड़ा सा भुना था, उसको मैंने बड़ा कर लिया है और इसे डाल दिया है। आधा घी मैं इसमें शामिल कर रही हूँ और ये मैंने 250 ग्राम दही भी साथ में शामिल कर दिया है। ये देखिए जी, ये जो प्याज मैंने ब्राउन की थी इसको मैंने अच्छी तरह हाथ से मसल लिया है, क्रश कर लिया है और वो सारे प्याज को, आधी प्याज मैंने बचा लिया और आधी रख दी है। हरा धनिया, हरी मिर्चें, पुदीना मैंने इसमें शामिल किया है और मंशा के मुताबिक मैंने इसमें नमक डाला है। तमाम गरम मसाला साबुत भी डाला है और पिसा हुआ, इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है खूब। और मैंने इसमें आधा जो मेरे पास फ्राई का तेल था, जिसमें मैंने प्याज फ्राई किया था, उसका आधा तेल मैं इसमें शामिल कर रही हूँ और आधा तेल मैंने बचा लिया है। अब मैंने एक बड़ा पतीला लिया है, उसमें 4 लीटर पानी डाला है, हरा धनिया, हरी मिर्चें और पुदीना डाला है और तेज़पात, दालचीनी, लौंगे और ज़ीरे का इस्तेमाल किया है। मैंने पानी में ये तमाम हरा और साबुत मसाला शामिल कर दिया है। 2 चम्मच लेमन का जूस शामिल किया है मैंने इसमें पानी में, जिससे चावल अच्छे से बिखर जाता है लेमन डालने से। और मैंने इसमें 2 चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक नमक को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मेरा नमक तेज़ है तो मैंने 2 चम्मच डाला है, बाज़ नमक हल्का होता है। मैंने 4 से 5 चम्मच मैंने इसमें ऑयल का इस्तेमाल किया है। ऑयल से चावल में चिकनाहट आती है और बिखरा जाता है। अच्छी तरह से पानी उबल गया है। अब मैं इसमें बनास्पति, क्योंकि बनास्पति चावल होता है इसलिए वो जल्दी गल जाता है, तो मैंने पानी को उबाल कर इसमें डाला है। मैं सिर्फ 3 से 4 मिनट तक चावल को पकाऊंगी, इससे ज़्यादा मैं चावल नहीं पकाऊंगी वरना मेरा चावल ख़राब हो जाएगा। और चावल उबल चुका है, अब मैं इसमें तेल लगाती हूँ। ये देखिए जी, मसाले को मैंने पतीले को जितना है उस पर चूल्हे पे रख दिया है और साथ में मैंने ये जितना भी मैंने चावल उबाला था इसकी मैंने पहले मसाला डाल दिया है, नीचे सारा चिकन डाल दिया है जो बिल्कुल कच्चा है, जिसे मैंने ज़रा भी नहीं पकाया है। तमाम मसाला मैंने इसमें डाल के ऊपर से चावल डाल दिए है। 1 चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है और कलर आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डाल दीजिए, पीला डालना चाहें या येलो डालना चाहें, वो मैंने शामिल कर दिया है। बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है, बहुत अच्छे। और बाकी जितना ऑयल बचा था फ्राई का वो मैंने इस पर सारा ऑयल शामिल कर दिया है, देखिए। और प्याज को मैंने, जो प्याज मेरे पास ब्राउन थी वो मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया। अच्छी तरह से मैंने इसको कवर कर दिया है, कहीं से भी इसकी भाप ना निकले। पहले मैंने इसे 10 मिनट तक चूल्हे पे अपने गैस पे इसको पकाया है, पहले स्टेप में 10 से 15 मिनट। उसके बाद पहले तेज़ फ्लेम पे, फिर लो पे बड़ा तवा रखा है और उसे तेज़ गरम किया है ताकि ये अच्छी तरह से हो जाए। अब मैंने इसको अपने बिरयानी को इस पर रख दिया है तवे पर और इसे मैं तकरीबन 25 से 30 मिनट तक पकाऊंगी। आप 30 से 35 मिनट भी पका सकते हैं। ये देखिए जी, दम 25 मिनट हो चुके हैं, दम लग गया है। बेहतरीन किस्म की बिरयानी, हैदराबादी बिरयानी कच्ची गोश्त की तैयार है। मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी बनी। ये बहुत ही मज़ेदार बनी है। अपना बहुत ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।